Okay. Welcome to Mech Zone. Till the last lecture, we have discussed about the working of fins, that is why fins were used, and we derived the equations for the heat transfer in case of different types of fins. That is, we had discussed three cases. That is, first, when the fin was infinitely long. Second, when the fin was of finite length but it was insulated at the tip. And the third case was the fin was of finite length and it was losing heat at the tip. So these three cases were there, and we derived the equation for heat transfer corresponding to all these three cases, and we also studied about the effectiveness and the efficiency of the fin. Now on my channel, many requests are being pouring in to explain some of the facts and figures in Hindi also. So from now onwards, I'll be using 70% English and 30% Hindi in my lectures. So one topic that was left, and I think it's a very important topic but very small one, that is critical radius of insulation. We have already studied, but in that critical radius of insulation, if the insulation is provided in the inside surface as compared to the outside surface. So today we are going to start our discussion from this point, that if the insulation is provided on the inside surface, not on the outside surface. Now this is the case I was talking about, कि हमारा जो अब insulation हमने use किया है, इसको instead of being used outside, we have used inside. Now what will be the effect of using this insulation inside? क्या effect होगा कि हम इस insulation को अब inside use करेंगे? तो इसके लिए हमें सिर्फ और सिर्फ एक बात याद रखनी है, that if the insulation is being used inside, then what will happen? The area of contact will decrease. Area of contact will decrease. Now we know that R thermal convection is equals to 1 upon H into area. If the area is decreasing, if this area is decreasing, then the R thermal convection will definitely increase. And if the convection resistance will increase, if the convection resistance is increased, then we will see that heat transfer, that is Q thermal heat transfer, will definitely be decreased. क्योंकि resistance आपका drastically increase कर रहा है, तो इसके corresponding आपका जो heat transfer होगा वो तेजी से घटने लगेगा. तो instead of, हमें तो चाहिए कि heat हमारी निकले बाहर, बट जब heat transfer घट गया तो हमारी heat बाहर ही नहीं निकल पाएगी. तो overall अगर इस हम पूरे process की बात करें, तो रेडियस ऑफ इंसुलेशन का यहाँ पर कोई भी सिग्निफिकेंस नहीं रह जाएगा. देयर विल बी नो सिग्निफिकेंस ऑफ रेडियस ऑफ इंसुलेशन. सो प्रैक्टिकली वी कैन से दैट नो सिग्निफिकेंस ऑफ एनी इंसुलेशन, नो सिग्निफिकेंस ऑफ एनी इंसुलेशन. द रीजन इज बिकॉज द हीट ट्रांसफर इज डिक्रीजिंग. आवर पर्पस हैज ड्रास्टिकली फेल्ड, सो वी आर नॉट गोइंग टू यूज एनी इंसुलेशन इन द इनसाइड पोर्शन ऑफ द सिस्टम्स. हम कभी भी इनसाइड पोर्शन में कोई भी इंसुलेशन नहीं लगाएंगे. ऑलराइट, तो अगर हम क्रिटिकल रेडियस तक लगा भी रहे हैं तो भी उसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं मिलने वाला है. अर्लियर केसेस में वी हैड स्टडीड दैट द रेट ऑफ हीट ट्रांसफर विल फर्स्ट इंक्रीज, रीचेज द मैक्सिमम एंड देन डिक्रीजेज. बट इन दिस केस इट विल ओनली डिक्रीज, इट विल नॉट इंक्रीज. सो दिस इज क्यू अपॉन आर फॉर इंसुलेशन इनसाइड. And this was Q versus R graph when the insulation is used outside. This was the topic, it was left. Now we will move on further. Okay, now we will start with the topic of unsteady heat conduction. Unsteady ka matlab hai something which is not steady, jo ki steady nahi ho. So jo steady nahi hai, that means it is changing with respect to time. Changing with respect to time. जो हमारा heat transfer है वो time के साथ definitely क्या हो जाएगा, change हो जाएगा. तो हम यहाँ एक चीज लिख सकते हैं कि जो हमारा temperature है, it is a function of time, or we can also write it is a function of tau. Tau represents the time. So change in the internal energy, in this case मान लीजिए कोई भी हमारा object है जिसका mass है m, density है उसकी rho, volume है v और specific heat है cp.
ठीक है, तो जो भी आपका चेंज होता है, जो भी इसके स्टेट में चेंज आता है जब आप इसे हीट प्रोवाइड करते हो, जब हम इसे हीट प्रोवाइड करेंगे तो इसके स्टेट में चेंज आएगा, एंड दैट चेंज इज बीइंग मैनिफेस्टेटेड बाय द चेंज इन द इंटरनल एनर्जी. ये जो हीट इसको प्रोवाइड की जाएगी, मेनली इट विल ब्रिंग अबाउट अ चेंज इन द इंटरनल एनर्जी ऑफ द बॉडी. It will bring about a change in the internal energy of the body. अब हमने माना है कि कोई एक body जिसका mass m है, density है rho, volume है v meter cube और specific heat है cp joules per kg kelvin. And इस body का जो initial temperature है, let it be ti. Ti is the initial temperature of this body. Okay? Now अब हमने किया क्या है? इस body को किसी एक ambient surrounding में रख दिया है, such that ambient surrounding का temperature है T infinity. यहाँ पर जो हमारा T infinity है और ambient है, it is acting as a thermal reservoir. Thermal reservoir. Now thermal reservoir एक ऐसा reservoir है जहाँ उसमें कितनी भी आप heat add कीजिए या कितनी भी heat remove कीजिए, उसका thermal state change नहीं होगा. ठीक है, please keep in mind this thing that thermal reservoir is an infinite capacity reservoir जिसमें आप कितनी भी heat add कर सकते हो, कितनी भी heat remove कर सकते हो. For example, C. अगर सी है, उसमें से आप कितने भी बाल्टी पानी निकाल लो या उसमें कितना भी पानी बाल्टी डाल दो, उसके पानी के लेवल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आने वाला है. ओके, तो अब हम मान लेते हैं जो टी इनफाइनाइट है यहाँ पर, या टी इनफाइनाइट इस थर्मल रिजर्वॉयर से, ये एक फर्नेस है. ये कोई भी एक बॉडी है जिसका इनिशियल टेम्परेचर टी आई है एंड दैट इज केप्ट इन अ फर्नेस, और फर्नेस में ये हीट हो रही है सच दैट इट इज एक्सपोज टू द एम्बियंट सराउंडिंग इन द फर्नेस विच इज एक्टिंग एज ए थर्मल रिजर्वॉयर. नाउ एज द टाइम विल पास, वी विल सी दैट बॉडी कीप्स ऑन गेटिंग हीटेड. बॉडी विल गेट कीप ऑन बींग हीटेड, और ये टाइम के साथ हीट क्या होगी, इसमें ऐड होती जाएगी और टेम्परेचर इस बॉडी का चेंज होता जाएगा. ओके, इस बॉडी का टेम्परेचर टाइम के साथ चेंज होता जाएगा. ओके, नाउ अब हम मान लेते हैं कि ये जो बॉडी है हमारी, मास m, डेंसिटी रो, वॉल्यूम v, स्पेसिफिक हीट cp, और किसी एम्बियंट सराउंडिंग में रखी, सच दैट ये एम्बियंट सराउंडिंग आपका नॉर्मल एटमॉस्फेयर या एयर है. एंड ये जो आपका बॉडी का टेम्परेचर है ti, इट इज वेरी मच ग्रेटर दैन द टेम्परेचर t infinity. अब क्या होगा, नाउ विद द एक्सटेंट ऑफ टाइम दिस बॉडी इज गोइंग टू बी कूल्ड डाउन. अब इस बॉडी का क्या होगा, कूलिंग डाउन शुरू हो जाएगी, सच दैट इसका टेम्परेचर टाइम के साथ क्या होने लगेगा, कम होने लगेगा. दैट मीन्स अब इसमें कूलिंग शुरू हो जाएगी. तो जो भी टेम्परेचर होगा बॉडी का, चाहे वो हीटिंग के दौरान हो चाहे वो कूलिंग के दौरान हो, इट विल डेफिनेटली चेंज विथ रिस्पेक्ट टू टाइम. इट विल डेफिनेटली चेंज विथ रिस्पेक्ट टू टाइम. और मान लीजिए जब ये बॉडी हीटेड है और इसका एम्बियंट लोअर टेम्परेचर पे है, तो अब ये हीट जो होगी बॉडी से इन द फॉर्म ऑफ कन्वेक्शन के फॉर्म में निकलेगी. तो हीट विच इज लॉस्ट इन द फॉर्म ऑफ कन्वेक्शन, दैट वुड बी एच ए टी माइनस टी इन्फिनिटी, वेयर टी इज द टेम्परेचर ऑफ द बॉडी, इज इक्वल्स टू माइनस एम सी पी डी टी ओवर डी टाउ. This is through conduction and this is through convection. Okay? जितना ये conduction से lose करेगा, उतना ही ये convection से भी lose करेगा. ठीक है? Negative sign indicates what? Negative sign indicates that जैसे जैसे हमारा time बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे हमारा time बढ़ेगा, इस body का temperature कम होगा, क्योंकि यहाँ पर हम cooling का case consider कर रहे हैं. If we are considering the case of cooling, then negative sign indicates that the temperature of the body is definitely going to decrease when the time will move on. Where H is the convection heat transfer coefficient of the ambient atmosphere. Area is generally taken to be constant for the body. V, volume, is also taken constant for the body. Cp is also constant, and T infinite is also taken to be constant. So all these parameters are taken to be constant. Okay, now if we separate the variable, if we what is m, density equals mass upon volume. Okay, now we will replace mass by density into volume, that is hat minus t infinity equals to minus rho v cp dt over d tau. Now we will separate the variables, that is ha upon rho v cp into d tau, and we will integrate it from 0 to tau, and this is equals to
minus dt upon t minus t infinite, and the temperature will be from ti to some final temperature t. Now, after solving this equation, I'm directly writing the result. That is, we will obtain e to the power minus h a tau upon rho v cp equals to t minus t infinity upon ti minus t infinity. This result needs to be remembered because इसी पे directly कई बार इसी equation पे ही questions पूछे गए हैं. This equation is used to solve unsteady heat transfer or conduction in case of unsteady systems, that is when the temperature is changing with respect to time. अब temperature is changing with respect to time means it can be either used in the case of heating and it can also be used in the case of cooling. That is, जब body की heating हो रही हो तब भी हम इसे लगा सकते हैं, जब body की cooling हो रही हो तब भी हम इसे लगा सकते हैं. And the symbols are having their usual meanings. T is at some final temperature जब वो कोई body पहुंच जाएगी. Ti is the initial temperature. T infinite is always the temperature of the ambient surrounding. Okay, now we will plot two different graphs. The first graph would be for the cooling of the body when it is placed in the ambient atmosphere. Okay. Now, say on the y-axis we are taking temperature in Kelvin and tau, that is time, we are taking on the x-axis. Please remember one thing, ये बहुत basic knowledge है कि हमारी जो भी dependent quantities होती हैं वो हमेशा हम y-axis पर plot करते हैं और independent quantities को हमेशा हम x-axis पर plot करते हैं. तो जैसा कि आपने देखा यहाँ पे e की power something में कुछ आ रहा है, तो जो temperature का variation होगा that will be definitely exponential in nature. That will be definitely exponential in nature. Now हम तीन points consider करेंगे इस curve पे. Point number one, point number two, and point number three. Now ये वाला जो हमारा point है, अगर इस पर हम slope देखें और इस पर हम slope देखें और इस पर हम slope देखें, तो सबसे ज़्यादा slope point one पे आएगा, फिर slope point two पे आएगा और फिर slope point three पर आएगा. तो इसका मतलब है जब initially cooling start हुई होगी body की, तो वो बहुत rapidly cool हुई होगी और बाद में आते-आते जैसे time बढ़ेगा, cooling क्या होती जाएगी? Cooling का rate कम होता जाएगा. That means it is having a negative slope. धीरे-धीरे slope क्या होता जा रहा है? हमारा negative हो रहा है. क्यों? क्योंकि cooling का जो rate है वो शुरुआत में तो बहुत fast है, but बाद में जाते-जाते वो बहुत कम होता जा रहा है. So this is the graph between temperature and the time. Now we will plot another graph such that we will plot it for heating. अब हम heating के लिए plot करेंगे temperature versus time graph. So temperature versus time graph, अगर मैं heating के लिए plot कर रहा हूँ, तो heating के लिए भी आपको पता है ये curve exponential होगा. This curve will be like this. तो अगर इस curve पे तीन जगहों पर हम slope निकालें, यहाँ पर और यहाँ पर, तो यहाँ पर जो slope होगा, मान लीजिए ऐसा slope निकला, यहाँ पर हमारा वही छोटा होगा, यहाँ पर हमारा slope और छोटा हो गया, यहाँ पर हमारा और छोटा slope हो गया. तो अगर हम initially देखें, ये point one है, ये point two है, ये point three है. अगर point one पे देखें, ठीक है, अगर point one से हम देखना शुरू करें, तो unsteady heat transfer state में जो भी आपका temperature है, ये तो आपका function of time है ही, पर initially आपका slope यहाँ पर ज़्यादा है, इसका मतलब heating fast initially होगी, rapidly heating initial में होगी, और बाद में जाते जाते जब body heat up होने लगेगी, तो heat transfer rate कम होता जाएगा time के साथ. As the time progresses, the rate of cooling or heating of the body gets on diminishing. Okay, it gets on diminishing because जो temperature difference है, जो temperature difference है वो हमारा कम होता जाएगा. The reason why it is decreasing is because शुरू में तो temperature difference सबसे ज़्यादा रहेगा और जब temperature difference सबसे ज़्यादा रहेगा तो heat transfer भी ज़्यादा होगा. फिर जैसे जैसे temperature बढ़ता जाएगा, temperature difference कम होता जाएगा और temperature difference जब पूरा कम हो जाएगा तो उसके बाद उसके corresponding आपका जो heat transfer है वो घटता घटता बहुत कम हो जाएगा. सेम यहाँ पर temperature difference सबसे ज़्यादा, इसलिए heat transfer सबसे तेज, और लास्ट में जाते जाते आपका temperature difference बहुत कम हो जाएगा जिसके कारण आपका जो heat transfer है वो भी कम हो जाएगा. Now, अगर हम अपने इस वाले टर्म को देखें जो हमारी इक्वेशन में आया था, let us quickly write down the equation once again. E की पावर माइनस h a tau upon rho v cp equals t minus t infinity upon ti minus t infinity.
Alright, this was the equation for the unsteady heat conduction. Now, अगर हम इस term को देखें, HA upon rho V CP. तो HA upon rho V CP जो है हमारा, इसका जो unit होगी, the unit of this term would be second inverse. इसकी unit हो हमारी होगी second inverse. तो हमारा अगर हम देखें rho V CP upon HA, तो इसकी unit क्या होनी चाहिए? सेकेंड इनवर्स का भी इनवर्स, दैट इज इसकी सिंपली यूनिट हो जाएगी सेकेंड. और दिस इज नथिंग बट इट इज कॉल्ड एज द टाइम कॉन्स्टेंट. इट इज कॉल्ड एज द टाइम कॉन्स्टेंट. इट इज कॉल्ड एज द टाइम कॉन्स्टेंट. ओके, वेयर सिंबल्स यू नो ऑलरेडी हैव देयर यूजुअल मीनिंग. रो डेंसिटी है, वी वॉल्यूम है, सी पी स्पेसिफिक हीट है, एच इज द हीट ट्रांसफर कोफिशियंट एंड ए इज द एरिया. ठीक है, तो ये हमारा हो गया टाइम कॉन्स्टेंट. अब टाइम कॉन्स्टेंट का मतलब है कि कितने टाइम में वो बॉडी आपकी एम्बियंट टेम्परेचर अक्वायर कर लेगी. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए एक कोई टनल या फिर कोई ट्यूब है जिसमें हॉट गैसेस फ्लो कर रही हैं, जिसमें हॉट गैसेस आपकी फ्लो कर रही हैं. आपने इस टनल में एक थर्मोकपल लगा दिया, तो इस थर्मोकपल की जो बीड है इसमें जो हीट ट्रांसफर होगा दैट विल बी बाय मीन्स ऑफ कन्वेक्शन. ओके, बाय मीन्स ऑफ कन्वेक्शन होगा. ठीक है, अब मान लीजिए ये बीड आपकी स्पेरिकल इन नेचर थी, ये बीड आपकी स्पेरिकल बॉल थी, तो इसके लिए वी अपॉन ए कितना हो जाएगा? वॉल्यूम ऑफ द स्पीयर इज 4/3 πr³ अपॉन एरिया इज 4πr² तो ये रिजल्ट हम लोग डायरेक्टली याद रख लेंगे, दिस विल बी आर बाय. Please remember the V by A value of the sphere is R by 3. तो आपको क्या लगता है कि किसी भी instrument का time constant ज़्यादा होना चाहिए या कम होना चाहिए? ये बहुत common सा question है कि time constant should be more or less. Time constant it should be more or less. जो लोग सोच रहे हैं कि टाइम कांस्टेंट मोर होना चाहिए उनको ये चीज जरूर सोचनी चाहिए कि अगर टाइम ज्यादा लेगा टेम्परेचर एक्वायर करने में तो वो चीज ज्यादा बेटर है, या टाइम कम लेगा टेम्परेचर एक्वायर करने में वो ज्यादा बेटर है. अब ऑब्वियसली बात है, हम लोग जो थर्मोमीटर यूज करते हैं मर्करी थर्मोमीटर, उसको 2 मिनट लगाना पड़ता है, बस 1.5 से 2 मिनट और आपकी बॉडी का टेम्परेचर रिकॉर्ड हो जाता है, क्योंकि उस डिवाइस का आपका टाइम कांस्टेंट कम है. तो हमारा टाइम कांस्टेंट जनरली डिवाइस के लिए कम होना चाहिए सो दैट इट मे क्विकली अक्वायर द टेम्परेचर ऑफ द बॉडी जिसका आपको टेम्परेचर मेजर करना है. ओके, और इसकी हीट कैपेसिटी की अगर बात करें, द हीट कैपेसिटी ऑफ दिस बीड मस्ट बी व्हाट, हाई और स्मॉल? इट शुड बी स्मॉल, ताकि थोड़ी सी ही हीट सराउंडिंग से एक्सट्रैक्ट कर ले. ओके, और थोड़ी सी हीट एक्सट्रैक्ट करके अपना हमारा काम हो जाए. ठीक है, तो ये था हमारा. अब हम लोग देखेंगे, नाउ वी विल स्टडी अबाउट अ वेरी स्मॉल बट इम्पॉर्टेंट टॉपिक इन अनस्टेडी हीट कंडक्शन, दैट इज लम्ब्ड एनालिसिस. लम्ब्ड एनालिसिस नाउ फॉर एग्जांपल, इफ इन द केस ऑफ अ बॉडी दैट वी आर हैविंग, तो अलग अलग लोकेशन पे मान लीजिए इस बॉडी के विद इन ही ये आपका टी इनफाइनाइट है. ठीक है, तो आपको ये डेफिनेटली पता है कि बॉडी की अलग अलग लोकेशन पे जब आप जाएंगे, अगर अलग अलग लोकेशन का आप एनालिसिस करेंगे तो अलग अलग लोकेशन पे आपका टेम्परेचर भी अलग हो जाएगा. टेम्परेचर जो कि पहले फंक्शन था टाइम का, नाउ इट विल बिकम अ फंक्शन ऑफ स्पेस एंड टाइम both. मतलब there will be temperature gradients existing within the body. तो temperature gradients within the body exist करने लग जाएंगे, such that अलग अलग body की location पे आपका जो temperature है वो भी अलग अलग हो जाएगा. तो हम लम्ब्ड एनालिसिस में ये मानकर चलते हैं कि बॉडी का जो टेम्परेचर है इट इज नॉट अ फंक्शन ऑफ स्पेस, इट इज ओनली अ फंक्शन ऑफ टाइम. ये टाइम का फंक्शन रहेगा, स्पेस का फंक्शन ये नहीं रहेगा. तो ऐसी एनालिसिस में जिसमें हम लोग इंटरनल टेम्परेचर, ये एक्चुअली इंटरनल टेम्परेचर ग्रेडियंट्स होंगे, ऐसी एनालिसिस में जिसमें टेम्परेचर ग्रेडियंट्स इंटरनली हम लोग इग्नोर कर देते हैं, दीज आर इग्नोर्ड
So such analysis is called as lumped analysis. This analysis is called as lumped analysis. Now, very important point to note here, criteria for lumped analysis. क्राइटेरिया फॉर लम्ब एनालिसिस. लम्ब एनालिसिस अप्लाई करने के लिए हर प्रॉब्लम में आप आंख मूंद कर नहीं अप्लाई कर सकते, क्योंकि हर प्रॉब्लम में आपको एक फैक्टर जरूर चेक करना पड़ेगा कि लम्ब एनालिसिस वैलिड है कि नहीं. तो वही क्राइटेरिया हम चेक करेंगे, एंड दैट क्राइटेरिया इज कॉल्ड एज बायोट्स नंबर. इट इज कॉल्ड एज बायोट्स नंबर. तो अगर किसी भी प्रॉब्लम का बायोट नंबर लेस देन 0.1 है, अगर हमारा बायोट नंबर लेस देन 0.1 है, तो हमारी लम्ब्ड एनालिसिस वैलिड होती है. लम्ब्ड एनालिसिस इज वैलिड. लम्ब्ड एनालिसिस इज वैलिड ओनली व्हेन द बायोट नंबर इज लेस देन 0.1. नाउ बायोट नंबर इज नथिंग बट इट इज द कंडक्शन रेजिस्टेंस अपॉन कन्वेक्शन resistance. Now conduction resistance is equals to L upon K. We have already derived the expression for this resistance in the previous chapters. Or convection resistance हमारा होता है 1 upon HA. Okay? तो area से तो area कट गया, तो हमारा ये आ जाएगा HL upon K. Biot number. Biot number का हमारा formula आ गया HL upon K, where H is the thermal conductivity. H is the convective heat transfer coefficient of the ambient surrounding. L क्या है? L आपका actually यहाँ पर है characteristic dimension. L यहाँ पर है हमारा characteristic dimension, which is equals to volume upon area. ये जो L की value है, that is equals to volume upon area. Where what is K? K is the thermal conductivity of the सॉलिड मटेरियल. ये चीज यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट नोट करने वाली है, क्योंकि आगे हम लोग नसल्ट नंबर पढ़ेंगे, उसमें भी फॉर्मूला HL अपॉन K ही आता है. द फॉर्मूला फॉर नसल्ट नंबर भी HL अपॉन K ही आएगा. बट व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन बायोट नंबर एंड नसल्ट नंबर? उसमें HL अपॉन K लिक्विड हो जाता है और यहाँ पर HL अपॉन K सॉलिड है. तो इस तरीके से हम लोग सबसे पहले बायोट नंबर डिटरमिन करेंगे, और बायोट नंबर को डिटरमिन करने के बाद हम ये देखेंगे कि हम लम्ब्ड एनालिसिस लगा सकते हैं कि नहीं, और उसके बाद ही हम लम्ब्ड एनालिसिस लगाएंगे. ओके, नाउ हम डिस्कस करेंगे कि थर्मल कंडक्टिविटी जब वेरिएबल होती है, दैट इज के जो हमारा है ये अब हमारा कॉन्स्टेंट नहीं होगा. तो व्हेन वी वर डिस्कसिंग अबाउट द केस ऑफ स्लैब्स, हमने ये चीज देखा था कि अगर ये T1 टेम्परेचर पे है या T2 टेम्परेचर पे है, तो वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर विथ रिस्पेक्ट टू डिस्टेंस, टेम्परेचर वॉज लीनियरली वैरिंग इन केस ऑफ स्लैब्स, लॉगरिथमिकली वैरिंग इन केस ऑफ सिलेंडर्स, एंड हाइपरबोलिकली वैरिंग इन केस ऑफ स्पीयर्स. ये प्लीज नोट करने वाला पॉइंट है, इन केस ऑफ स्लैब्स और लॉगरिथमिक इन केस ऑफ सिलेंडर्स, एंड हाइपरबोलिक वेरिएशन इन केस ऑफ स्पीयर्स. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है नोट करने वाला. ये मान लीजिए आपकी जब थर्मल कंडक्टिविटी कांस्टेंट होगी, तभी आपका जो टेम्परेचर वेरिएशन होगा दैट विल बी लीनियर. बट मान लीजिए हम ये मान के चलते हैं कि नाउ द थर्मल कंडक्टिविटी के इज इक्वल्स टू के नॉट 1 प्लस अल्फा टी, देयर के इज द थर्मल कंडक्टिविटी एट सम टेम्परेचर टी, के नॉट इज द थर्मल कंडक्टिविटी एट नोन टेम्परेचर, एंड दिस इज कंडक्टिविटी एट सम टेम्परेचर टी विच इज अननोन. अल्फा क्या है? अल्फा हमने यहाँ पर प्रीवियस लेक्चर्स में हम पढ़ चुके हैं. अल्फा इज द थर्मल डिफ्यूजिविटी. वेरी गुड, अल्फा इज द थर्मल डिफ्यूजिविटी है हमारा, एंड टी इज सम टेम्परेचर. और आपको पता है गैसेस के केस में टेम्परेचर को इंक्रीज करने से थर्मल कंडक्टिविटी इंक्रीज करती थी बिकॉज ऑफ द इंक्रीज मॉलिकुलर मोमेंटम. मोमेंटम जो होगा गैसेस के केस में वो बढ़ जाएगा. लिक्विड्स के केस में अगर बात करें तो टेम्परेचर बढ़ाने से थर्मल कंडक्टिविटी डिक्रीज कर जाती थी. बट अगर सॉलिड्स में बात करें तो सॉलिड्स के केस में हम लोग कुछ नहीं कह सकते.
we cannot say ki whether it will increase or it will decrease. So in case of gases, temperature ko increase karne pe thermal conductivity was increasing kyunki hamara molecular momentum jo hai wo badh jata hai. Liquids ke case mein ghat raha hai, temperature badhane pe hamari thermal conductivity ghat jayegi, and solids ke case mein hum log kuch bhi nahi keh sakte. Okay, to agar hum log dekhe, दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं यहाँ पर टेम्परेचर वेरिएशन की. तो जो ऊपर वाली पॉसिबिलिटी है दैट विल बी के नॉट वन प्लस अल्फा टी, और जो नीचे वाली पॉसिबिलिटी है दैट इज के नॉट वन माइनस अल्फा टी. नीचे वाली पॉसिबिलिटी जो है वो वन माइनस अल्फा टी हो जाएगी, ऊपर वाली वन प्लस अल्फा टी हो जाएगी. ओके, सो अगर हमारा प्रोफाइल ऐसा दिया हुआ है तो हम ये मान सकते हैं कि k जो है वो k नॉट वन प्लस अल्फा टी के फॉर्म में होगा, और नीचे वाला होगा तो k इज इक्वल टू k नॉट वन माइनस अल्फा टी. देखिए गेट 2013 में बहुत ही सिंपल, मतलब इससे ज्यादा सिंपल सवाल तो शायद ही गेट में पूछा जाता होगा. क्वेश्चन ये पूछा गया है कि ये आपकी प्रोफाइल है, ये टी वन है, ये आपका टेम्परेचर टी टू है, आगे बढ़ने पे x मतलब ऐसे आगे बढ़ रहा है. अब ये पूछा गया है कि आगे बढ़ने पे जब x इंक्रीज करेगा तो हमारा स्लोप इंक्रीज करेगा, डिक्रीज करेगा, कांस्टेंट रहेगा, या इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं. ये तो आप देख ही रहे होंगे कि अगर इस पॉइंट पर आप स्लोप निकालें वो ये होगा, इस पॉइंट पर निकालें ये होगा, इस पॉइंट पर निकालें तो स्लोप ये हो जाएगा. तो डेफिनेटली बात है, डेफिनेट सी बात है, वन टू और थ्री पॉइंट्स पर अगर हम कंसिडर करें तो स्लोप इज मैक्सिमम, दैट इज थीटा इज मैक्सिमम एट वन, देन एट टू, देन एट थीटा थ्री. तो हमारा जो स्लोप है वो फर्स्ट पॉइंट पे मैक्सिमम है, सेकेंड पे उससे कम है, और थर्ड पे सबसे कम स्लोप है. तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि x जैसे जैसे इंक्रीज कर रहा है स्लोप हमारा डिक्रीज कर रहा है. सो दिस वॉज अ वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन जो कि गेट 2013 में पूछा गया था. वी विल बी डिस्कसिंग ऑल द न्यूमेरिकल्स इन द लास्ट ऑफ दीज लेक्चर्स.